राम राम भाई सारा ने। तो भाई तुम देख रहे होगे मेहनत के चल रही है। यो देख लो भाई भाई अभी अभी एक ही झटके में 500 टन बैठक मारी है। 500। और भाई जो आदमी ने सोच रहा हो ना कि झूठ बोल रहा, तो लाडले तू भी मार के देख लिए, मैं बता दूंगा कि तेरे शरीर में कहाँ कहाँ कैसे कैसे दर्द होगा 500 मार के। ये देख रहा गुड्डे, ये नो कर तो ही गिरने को रे। सुनोगे इतना खतरनाक सीन हो रहा है और रात को भी दुखेंगे।